खोल ठीक सही सो। लोगो पकड़ पल्लंग ला चाबी लो। गरम हो रहा है बिल्कुल। कोई बात नहीं, चल का आओ ना, यहाँ गर्म हो रहा है। चार पान मार दे आराम से। पकड़ो आप उल्ट। रख दे। तुम क्या कर रहे हो? हाँ? चलो देख सकते हो पूरा गाड़ दिया है। देखो खेत कैसा भुट्टा बन गया है।